लगभग 25 दिन पहले बीज से हमने कमल के इन पौधों को लगाया था। उसका भी हमने एक वीडियो डाला था, वो हमारे चैनल में जाकर आप देख सकते हैं। अब इसमें जो आने वाली परेशानियां वो हम बता सकते हैं कि इसमें मच्छरों का लार्वा बहुत अधिक आता है और काई बहुत अधिक जमती है। तो आपको काई को साफ़ करने के लिए हर 15 दिन में, देखिए काई कितनी रहती है, और इसे हर 15 दिन में इसका पानी